तैयारी करने जा रहे हैं। मेरे साथ काशी के पीछे गफर है और हम लोगों ने एक ही छतरियाँ जो सी ली हुई है। ये तो फायदा है एक छतरियों का। हाँ, क्या मौसम ठंडा, फिर से दोबारा से रजाइयाँ निकाल लो अपनी अपनी। बहुत मजा आ रहा है यार। ये देखो यार, बारिश ही बारिश है।